देखो फ्रेंड्स मो झी आज फास्ट डे स्कूल जाऊँगी तो यहाँ तार स्कूल यूनिफॉर्म स्कूल जो बोली सका पूरा रेडी हो गला 7:30 सी पूरा रेडी रेडी स्कूल 9टा जाए गोटे पिला शोला आठी 7:30 पूरा रेडी होगी बस आउटे देखु केमती हो स्कूल दिया और बैग धरो बैग चलो नहीं चलो बैग दो भी दो ना ना हाँ हाँ रखो जा रेडी रेडी तुतुलु नाना उड़े के लगा दो नाना उड़े के लगा दो इस ये मालो अड़े आवड़े आइपड़े एपड़े नहीं नहीं हाँ बहुत हो गला है धुंधुल रेडी धुंधुल को बाय बाय कर दियो को टाटा को नाना स्कूल जाओ जो फ्रेंड्स नमस्कार जय जगन्नाथ एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल मो संध्या तो केमती अच्छा आपण मैंने आशा बहुत सारा भल थी मुझे बहुत सारा भल अच्छे बहुत दिन तो गैप हो जाइला हाँ किसी प्रोब्लेम थी आमर किसी असुविधा थी तो से बहुत दिन बहुत गैप हो जाता तो एवं तो डेली डेली निश्चिंत मुझे तो आज हूँ गोटे स्पेशल डे तो मो झीर आज फास्ट डे स्कूल जाऊँगी तार यहाँ हूँ प्ले क्लास तो सी गोटे पिला 10टार उठा कथा मैंने स्कूल जीव बोली से गोटे मानने 6टार से उठिकी रेडी होगी 7:30 बेलू पूरा रेडी हो जाए सी भी स्कूल गला तो आसले बुझा से स्कूल रे केमती कौन मस्ती कला आउ कौन सब पढ़ाला से आसले सब कह मुझे आपको निश्चित देखी आउ तो ये तो सका शोक उठिकी काम सारूली काम ए सरला ए जाऊँ मो नित्य कर्म टे सारी दिए तो जी आसले तो देखा हवा कथा हवा तो से मैंने बहुत सारा भल रुहतु आदि भी किए नुआ अच्छा मो वीडियो को भल लगुच प्लीज मो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करूँ मामा को आसी नवाई तार पाठ पढ़ा सरिक ये खेलुची देखु ड्रेस फ्रेस खोलिकी दुष्टामी करुँच खांदी गो तो एबे राखी मामा आसीगले स्कूल रु आसिकी देखो मस्ती कर सांगे सांगे चुली पाखे लगुच चलो ड्रेस चेंज कर देखा हो माड़ खाइबनी आज सब खाई दे जो टिफिन खाई आज सांग हेलो समस्त सांगे हाँ पाठ पढ़ल भल लगे मामा कि काल भी स्कूल पलैब हाँ चलो ये देखो से स्कूल आइला ये तो पानी बोतल धरी बुलूची नाना को दिया नाना को चलो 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 स्कूल चलो चलो हाँ चलो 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 तेरा रूम घर को जीवा ड्रेस चेंज कर दो चलो धुंधुल कौन खाऊ आइसक्रीम तुतुल
एटी अनेई गो एटी अना आज आमर रोसे देखो डालमा शाग घाट आम बारी निज मैंने शाग घाट हो धुंदुल मामा खासी खाई शोई करते होमवर्क करेंगे बही आने को एटी तुतुल देख तुतुलु तुतुलु नड़िया खाइब बोली ठिया एठी बस आगे हाँ कौन होमवर्क देइछंदी हाँ पाठ देइछंदी करिया पई बाहर कर एडा गोटे देखंतु गोटे बाजाटे आनी आसी बसी बजौची काठीटा गोटे हजेई देल ना देखंतु धुंदुल मामा एठी बसिकी होमवर्क करछंदी भितरे कर एठी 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 मामा एठी कर एठी तांको मु गोटे जगह कहूँ से आ गोटे जगह कर भूल करके ताली मारंदी तमे करो आगा स्लीपिंग लाइन हाथ ताती है मु धरे नि हां गुड हेती गति लाइन से करो जबनी एकरा करो स्लीपिंग लाइन हल कर स्लीपिंग लाइन हां एठी करो स्लीपिंग लाइन